नमस्कार दोस्तों। तो दोस्तों देखिए, ये वाला हमारे पास एम्पलीफायर है 3055। इसके अंदर प्रॉब्लम क्या थी कि यहाँ पर एक चैनल के अंदर जो है वो आवाज़ ख़राब आ रही थी। तो यहाँ पर हमने ट्रांजिस्टर को भी चेक करा, ट्रांजिस्टर भी सही थे, रेजिस्टेंस को चेक करा, रेजिस्टेंस भी सही थी। तो यहाँ पर ये हमारा ट्रांजिस्टर ये वाला ख़राब निकला है। देखिए BD140। तो ये देखिए, ये ट्रांजिस्टर हमने देखिए ऊपर से ही सोल्डिंग कर दिया है। देखिए, और ये जो आवाज़ इसमें फटने वाली प्रॉब्लम थी वो ख़त्म हो गई है। देखिए, मैं आपको साउंड भी सुना देता हूँ। ये देखिए,